बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की जो वीडियो लेके आया हूँ, ये क्राउन गाड़ी 1986 मॉडल है। इसकी स्टार्टिंग ट्रबल है जी। गाड़ी को सलफ मारते हैं तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, और जब लंबे सलफ दे तो गाड़ी जो है वो बैक फायर मारती है बहुत ज़ोर के। सलेंसर की ढोलकी तक इसने फाड़ दी है। तो इसको जब मैंने चेक किया तो इसमें जो मसला निकला वो फ्यूल पंप का था। फ्यूल सप्लाई बीच में रुक जाती थी, कम हो जाती थी। फ्यूल पंप का प्रेशर लो था, सम टाइम पूरा दे देता था, सम टाइम कम देता था, जिसकी वजह से गाड़ी जो है वो मिस फायर करती थी। इसका फ्यूल पंप मैंने चेंज किया है। ये डेंसो कंपनी का फ्यूल पंप इसमें लगाया है। ज़बरदस्त ये क्वालिटी है। पहले भी मैंने जो है इसको आजमाया हुआ है। ये पुरानी इसकी फ्यूल पंप मोटर है जी, और सेम कॉमन मोटर टोयोटा वाली जो है वो इसके अंदर लगी है। डेंसो कंपनी की बड़ी अच्छी क्वालिटी है। ये देखें, इस जगह पे कार के जो है अंदर इसका पंप लगा हुआ है। जस्ट उसकी दो तारें हैं और एक पाइप है, वो कार के लगा दे रहे हैं। वो कोई इतना ख़ास इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन चीज़ इसका फॉल्ट था, जिसको पकड़ने के लिए हमें काफ़ी टाइम लग गया, क्योंकि पंप कभी प्रेशर देता था, कभी नहीं देता था। इसलिए फाइनली फिर जो है इसको हमने पकड़ लिया है और इसके फॉल्ट को हल कर दिया। गाड़ी बिल्कुल सही हो गई थी, ज़बरदस्त हो गई थी। सारे मसाइल इसके हल हो गए थे। ये देखें, ये इस जगह पर कार किसकी जो है पेट्रोल की टंकी लगी हुई है। काफ़ी बड़ी टंकी है। इसको खोलना जोड़ना भी काफ़ी मुश्किल काम है, हैवी काम है। मेजर रिपेयर में ही आता है। ये देखें, अभी को गाड़ी को जैसे ही मैं सेल्फ दूंगा, बिल्कुल ये हाफ सेल्फ, ये इसने पहला सेल्फ जो है वो इस तरह लिया है जब इसका फॉल्ट क्लियर हो गया। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा ज़रूर आज की वीडियो आपको कैसी लगी। दुआओं में याद रखिएगा, जितना हो सके दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करें। अल्लाह पाक आपकी मुश्किलों को जो है वो ऑटोमेटिकली आसान कर देंगे। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।